हेलो गाइस, आप सभी को भी देखिए फिर से एक छोटा सा न्यू ब्लॉग लेके आ गए। अभी देखिए हम चौपारण से जा रहे थे जमशेदपुर के लिए, तो अभी हम बड़ी चौक में हैं। तो सोचे कल से तो हमारा कार्तिक पड़ जाएगा, तो खाते तो बनेगा नहीं। तो अभी देखिए हम आ गए अपना पीछे देखिए मटन दुकान पे, जो मटन है देखिए मज़े से मटन हमारा भी कट चुका है। अब इसको लेके जाएंगे अब यहाँ से आगे। हालांकि पीस बहुत यूनिक मिला, बट मुझे तो उतना आइडिया नहीं था, लेकिन फिर भी पीस बहुत अच्छा मिला। और आप लोग भी आइए देखिए मटन दुकान में, नाम वगैरह ये सब भी देख सकते हैं सब। नामी है ना झटका वही बात है, झटका है। ये हमारा डायरेक्ट है, विदाउट जब्बा वाला है, डायरेक्ट इसके लिए सारा सामान भी तेल वगैरह ये सब भी ले लिया। फॉर्च्यून का जो अपना ओरिजिनल तेल होता है, तेल हालांकि लोकल था, लेकिन लोकल मुझे मज़ा नहीं आ रहा था। तो देखिए एक लेम्बू भी ले लिया, एक मटन मसाला, और बाकी बात मसाला हमारे पास पहले से पड़ा था गाड़ी में। तो देखिए अब इसको जाना है, सिर्फ बनाना है। लेके आ चुके गाड़ी में भी, देखिए मटन गाड़ी में ही बना रहे हैं, मटन वगैरह ये सब गाड़ी में बना रहे हैं। हमारे टिंकू भाई हैं, वही देखिए मटन पूरा तरीके धोकर में, उधर प्याज वगैरह सब, इधर देखिए चावल बन रहा है। जो हमारा बंदा बोलते हैं तेल मिलाया जा रहा है। बस इसको ऑलमोस्ट समझिए हमारा मटेरियल पूरा कच्चा रेडी हो गया। टोटल चीज़ डाल चुके हैं, देखिए तेल वगैरह ऐसा सब। और तेल भी हमने नया तेल देख लाइए जी, कितना तेल डाले, अभी तुरंत नया बोतल खोले हैं। कंपनी का तेल है। और देखिए ब्रांड हर भी कोई भी चीज़ देखिए, पूरा आधा केजी का बोतल है, तो समझिए इसका आधा तेल डाल दिया। देखिए जो कि मीट भी हमारा लग्जरी मीट बनेगा, स्पेशल हमारा मीट, एक हमारा स्पेशल मीट ही है। खाने के बाद उसके बाद टेस्ट इसका जानकारी। और जो हमारा स्पेशल मसाला था वो भी मिला चुके थे, देखिए बाद में फिर आप लोगों को दिखलाएंगे। जैसे कि देखिए अब पूरा तरीका से हमारा मटन बनकर रेडी हो चुका है। देखिए अब ये देखिए पूरा एकदम हल्का ग्रेवी है, बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं, सूखा ग्रेवी में देखिए एकदम। ये देखिए इसी तरह पहले हम लोग खाएंगे, हमारे टिंकू भाई हम। ट्रेनिंग में सोने से लगता था